इंट्रो दोस्तों, पता है स्पेस इतना खामोश क्यों होता है? चलो आज इस रहस्य को खोलते हैं। देखो भाई, स्पेस में हवा नहीं होती और आवाज को चलने के लिए हवा चाहिए। हवा के बिना तुम्हारी आवाज कहीं नहीं जा सकती। सामने कोई हो तब भी तुम कितना ही जोर से चिल्लाओ, कुछ सुनाई नहीं देगा। ये बिल्कुल वैसा ही है जैसे बिना पानी के तैरने की कोशिश करना, नामुमकिन। तो अब तो समझ गए ना, स्पेस में सिर्फ अंधेरा ही डरावना नहीं होता, वो खामोशी भी। सीन 2 कंक्लूजन। अगली बार जब भी कोई स्पेस मूवी देखो तो याद रखना, वो चीखें चिल्लाहट सब हॉलीवुड का मसाला है। असली स्पेस तो उससे कहीं ज्यादा शांत होता है। तो स्पेस एक्सप्लोरर्स, स्पासिबो फॉर वॉचिंग। लाइक सब्सक्राइब करना मत भूलना और ऊपर देखते रहना।